आज मैं आपको विज़िट करवाता हूँ फैसलाबाद का एक छोटा सा पार्क जो कि नोवेल्टी पुल कनार रोड पर वाक़या है। इसके साथ नहर भी लगती है और यहाँ जाने का रास्ता बिल्कुल आसान है। नोवेल्टी पुल के बिल्कुल साथ ही नहर है। ये कनार रोड है, समुद्री रोड भी कहा जाता है इसे। तो ये देखें जी, हम जा रहे हैं मोटरसाइकिल पर। तो वीडियो करते हैं शुरू। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, वीडियो को लाइक शेयर लाजमी से कीजिएगा और चैनल मेरे पर न्यू तो चैनल मेरे को सब्सक्राइब कर लो ताकि मज़ीद आपको भी इस तरह की इन्फॉर्मेशन वीडियोस बआसानी मिलती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप सब? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से आएंगे। तो ये देखें जी दोस्तों, हम आ गए हैं इस छोटे से पार्क में और परिंदे जो हैं मुझे बहुत ही कम नज़र आ रहे हैं। पता नहीं क्या कोई अपडेट नहीं ये कर रहे। पहले जब छोटा होता था मैं तो यहाँ आता था, बहुत ज़्यादा यहाँ पर परिंदे देखने को मिलते थे, जानवर देखने को मिलते थे। तो ये देखेंगी, सबसे पहले इधर देखें, हर तरफ आपको बतख ही नज़र आएगी, डक्स वगैरह ही नज़र आएंगी। बस यही कुछ है। और भी हम देखते हैं कि दूसरे केजेस में से दूसरे पिंजरे हैं, उनमें क्या क्या चीज़ें पाई जाती हैं। और दोस्तों, एक फैसलाबाद में मशहूर पार्क है गाटावाला पार्क। गाटावाला की तरफ जाएं तो ना उधर पार्क मिलता है हमें। उसमें सुना है कि मगरमच्छ भी होते हैं, शेर भी होते हैं, बहुत ज़्यादा नीलगायें वगैरह इस तरह की चीज़ें जो होती हैं ना वो होती हैं। अगर आप लोगों का कमेंट आता है तो दोस्तों नेक्स्ट टाइम जो है ना हम उस पार्क में भी जाएंगे। वहाँ पर बहुत ज़्यादा जो है ना वाइल्ड एनिमल भी हैं। इधर देखने को जो ज़्यादातर है ना, जो पालतू चीज़ें मुझे मिल रही हैं ये आपके सामने है, डक्स वगैरह। और इधर चलते हैं जी, इधर देखें जी इम्पोर्टेड, इधर ये मोर वगैरह भी है। वो देखें जी, एक मिनट, ये देखें जी मोर है इधर काफ़ी ज़्यादा क्या, 2 मोर हैं और एक मुर्गा है वो। और इधर देखते हैं जी, इधरली साइड पर क्या है। मोर देखें जी इधर आ रहे हैं हमारी तरफ। और मेरे ख्याल ऊपर से जो है ना ओपन है, पता नहीं क्या जो सा, इनके जो है ना फूल वगैरह भी दरख्तों के नीचे ही गिर रहे हैं। तो ये देखें जी, ये इधर मोर है और वो पीछे एक मुर्गा है। और मुर्गा मुझे कोई अच्छी नस्ल का ही लग रहा है, देसी मुर्गा नहीं है ये। इसके जो पर है ना वो बहुत ही वो है, जैसे देखें ना आप खुद देखें इसके पर कैसे हैं, वो मुरझाए नहीं होते जैसे, उस तरह के इस मुर्गे के जो है ना पर हैं। बाकी ये देखें आप, करीब से करीब आ गया काफ़ी। देखें जो इसके पर है ना, जैसे किसी मशीन की वजह से, हो सकता है ये देसी मुर्गा हो, इसके जो पर है ना किसी मशीन की वजह से, मशीन के ज़रिए से ऐसे किए हों चाहे इन्होंने। बाकी इधर देखें जी, इधर इंपोर्टेड कौवे आ जाते हैं जो कि इंपोर्टेड कौवे हैं। देखें माशाल्लाह से इधर कौवे भी हैं। आप लोग अगर आएँ इधर तो इधर कौवों को लाजमी से देखिएगा। कहा जाता है कि जो भी इन कौवों को देखता है वो बहुत ही लकी होता है, क्योंकि ये जो होते हैं ना कौवे, ये बहुत कम टाइम के लिए बाहर निकलते हैं। तो मैं इस वक्त लकी इंसान हूँ, मैंने कौवों को देख लिया। तो उसके बाद ये देखें जी, ये इधर जो है ना, ये इसको क्या बोलते हैं, घोड़ा बोलते हैं इसको। ये छोटे कद का है, कोडू है ये। तो ये मुझे बताना है, एक यूट्यूबर है शहर में देहात, उनके पास भी होती थी। तो उन्होंने इसका क्या नाम रखा था, वो भी इस नस्ल की थी। वो छोटे कद में है ना, छोटे कद का जो घोड़ा होता है ये वो है। और ये पहले 2 होते थे, अब एक ही है। इन्होंने कहा गुजारा करना है बस एक से ही करो, दूसरे की क्या ज़रूरत है। दूसरा इन्होंने पता नहीं सेल कर दिया है, क्या कर दिया है उसका। अब जो है ना मुझे लगता है दोस्तों इस पार्क का ना वैल्यू नहीं रही इस पार्क का, क्योंकि इसके मुकाबले में एक और जो है ना गाटावाला पार्क ओपन हो गया है। वो बहुत जगह है उसमें और वो बहुत पुराना भी है। और समझ ले उसमें मगरमच्छ भी है, वाइट मगरमच्छ भी है, और नीलगाय, शेर, इस तरह की चीज़ें जो है ना बहुत ज़्यादा, जिसकी वजह से इसका समझ ले डाउनफॉल आ गया है। तो इधर फैमिली वगैरह भी अब मेरे ख्याल में इतनी नहीं आती। और ये देखें जी, ये इधर खरगोश का इन्होंने सेटअप बनाया और सेटअप मुझे बहुत ही अच्छा लगा है दोस्तों। ये बीच में मिट्टी भी रखी हुई है, इन्होंने मिट्टी में भी खेलते हैं। और बाद में वो इन्होंने ना अलग अलग इनका ना वो बनाए हुए हैं, खाने बनाए हुए हैं, जाके ये उधर जो है ना बच्चे वगैरह करते हैं, बच्चे वगैरह देते हैं। तो ये देखें जी, ये इनका जो है ना सेटअप मुझे बहुत ही प्यारा लगा है खरगोश रैबिट्स का। बाकी ये देखें इधर वर्कर वगैरह लगे हुए हैं, सफाई वगैरह कर रहे हैं। और ये देखें दोस्तों, इससे बहुत यादें जुड़ी होती हैं इंसान की। ये जो है ना इधर मंकी होते थे बहुत ज़्यादा, और बहुत ही शरारती मंकी होते थे। इधर आते थे, कोई ना कोई चीज़ खिलाते थे मंकियों को, जो कि मंकी भी इस वक्त इन्होंने सेल कर दी हैं। और इस रैबिट को देखें जी, इसका एक कान है एक कान नहीं है, क्योंकि ये इम्पोर्टेड रैबिट है। तो ये एक नस्ल होती है जिसकी वजह से जो है ना इसका एक कान होता है बस।
दो कान नहीं होते, क्योंकि एक कान से जब सुन रहा है तो दूसरे कान की क्या ज़रूरत है इस खरगोश को। तो ये देखिए जी, ये इम्पोर्टेड खरगोश है इधर, बहुत ही अच्छा पार्क है। आप लोग भी आएँ, विज़िट करें, आपको खरगोश और बख्तों के अलावा मोर भी नज़र आएंगे। और आपको एक और चीज़ है दोस्तों, वो भी दिखाता हूँ। ये देखें जी, सबसे पहले तो मुर्गे को करीब से देखें आप, मुर्गे के पर देखें आप कैसे हैं। मुर्गे को पहले भी आपको मैं बता रहा था, तो पहले सही से एक्सप्लेन भी नहीं हो रहा था, क्योंकि मुर्गा बहुत दूर था, आपको नज़र भी नहीं आ रहा था मुर्गा। अब देखें पास से मुर्गे के ये पर देखें कैसे हैं। अब मुझे ये आज आपने लाजम बताना है, ये कुदरती ऐसा फैंसी मुर्गा है या इन्होंने देसी मुर्गे को पकड़ के ऐसा किया है, क्योंकि ये पार्क है, पार्क में ऐसी चीज़ें होती हैं जो इंसान ने पहले कभी नहीं देखी होती, या फिर हो सकता है फ्रॉड भी हो सकता है। जैसे गधे को जो है ना ज़ेब्रा जैसा कलर किया होता है और कहते हैं ये ज़ेब्रा है, तो आपने लाजमी बताना है ये क्या है। और ये देखें दोस्तों, इधर तोतों के जो है ना घर वगैरह बने होते थे, इधर बहुत ज़्यादा तोते होते थे। तो ये इसका ना एक समझ लो नाम होता था इस चिड़ियाघर का। इसका जो है ना ये किनारे रोड पे वाक़या है, नोवेल्टी पुल के साथ। तो इसका एक ना नाम होता था, अभी इसका नाम जो है ना ख़त्म हो गया है, डाउनफॉल आ गया, पता नहीं अब क्या हो गया है। तो ये देखें जी, ये इधर बकते हैं। और आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ मैं, ये चीज़ आपने बतानी है कि इसका नाम क्या है। ये देखें जी दोस्तों, इधर बकते वगैरह, इधर जो है ना इनका स्विमिंग पूल भी बना के दिया हुआ है इन्होंने। और वो देखें दोस्तों, वो जो पीछे नज़र आ रही है चीज़, वो क्या है, वो एक ही पेयर है, ये देखें, और ये दूसरा है। ये आपने कमेंट में लाज़िम बताना है कि इस चीज़ का जो है ना नाम क्या है। मुझे तो नहीं पता, आई डोंट नो, मगर आप लोगों को पता होगा, आपने लाज़िम बताना है। और कमेंट में आपने लाज़िम बताना है कि इसका नाम क्या है। मैं बहुत हैरान हुआ हूँ। और इसको मैंने ज़्यादातर जो है ना समुंदर के किनारे में देखा है मछलियाँ खाते हुए। ये ज़्यादातर ना झुंड में रहते हैं, बहुत ज़्यादा तादाद में रहते हैं। और ये बकते देखें जी, वो जैसा डक्की भाई की जो है ना डीपी लगी हुई है, वो वाली डक देखें जी आप कैसे गोते खा रही है, नहा रही है। और ये इधर डक देखें जी, और वो पीछे भी काफ़ी ज़्यादा बकते हैं, और इधरली साइड पर भी काफ़ी ज़्यादा बकते हैं। तो ये तो बस इतनी सी चीज़ें हैं दोस्तों यहाँ पर। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो आपको ज़रा भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर देना। और अगर चैनल मेरे पर नहीं हो तो चैनल मेरे को कर लो सब्सक्राइब, ताकि मज़ीद आपको भी इस तरह की इन्फॉर्मेशन वीडियोज़ बआसानी मिलती रहें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।